अच्छा बाबू, फुटबॉल खेल रहे थे तुम लोग? हाँ। हैं? हाँ। तो फुटबॉल क्यों खेल रहे थे? रोनाल्डो बनेंगे, आईपीएल में जाएंगे। अच्छा, रोनाल्डो बनोगे, आईपीएल में जाओगे? हाँ। तो रोनाल्डो का कहाँ का प्लेयर है? और है, उसको मोबाइल में देखे हैं, हम खेलते हैं उसके लिए। अच्छा, तो रोनाल्डो नाम है उसका? हाँ। अच्छा, तो तुम फुटबॉलर रोनाल्डो बनना चाहते हो? हाँ। तो तुम क्या बनना चाहते हो? मौसी। मौसी?